देखिए, स्वाभाविक है कि दुख की घड़ी के अंदर हर परिवार के साथ हमारे हिंदुस्तान में हर व्यक्ति खड़ा होता है, लेकिन ये बड़ी दर्द विदारक घटना है और इस घटना से एक पूरा देश में क्या वातावरण है और सरकार की सिस्टम को किस प्रकार से मध्य प्रदेश में फेल्यूर हुआ। एक तरफ उनके उप मुख्यमंत्री क्लीन चिट दे रहे थे उस सिरप को लेके कि उससे कोई मन नहीं रहा। आज वही उप मुख्यमंत्री आज दौरा कर रहे हैं। दौरा करने के बजाय मुख्यमंत्री जी से कोई तत्काल उप मुख्यमंत्री का इस्तीफा लेना चाहिए, लेकिन मेरे को लगता है कि मुख्यमंत्री कमजोर है, एक उप मुख्यमंत्री का इस्तीफा नहीं ले सकते। साथ में सुविधाओं को लेकर ये कहूंगा कि तत्काल मृत्यु दर बढ़े उसके पहले सरकार को तत्काल निर्णय लेना चाहिए, चाहे एयर एम्बुलेंस के माध्यम से हो। उन बच्चों को और कहाँ अच्छी जगह ले जा सकते हैं, कहाँ अच्छा इलाज करा सकते हैं। मैं समझता हूं कि किसी अगर मंत्री के परिवार में अगर इस प्रकार की घटना होती तो उसके लिए सरकार पूरी एयर एम्बुलेंस लगा देती, हेलीकॉप्टर प्लेन सब लगा देती। क्या उन गरीब बच्चों के लिए हेलीकॉप्टर प्लेन लग नहीं सकते? उनके लिए क्या अच्छा इलाज नहीं हो सकता? क्या उनको सिर्फ 4 लाख 5 लाख रुपए देके उन्हीं को आप उनकी भावनाएं, उनकी परिवार के बच्चों जो 9 महीने अपनी माँ अपने बच्चे को पालती है, उस भावना को समझना पड़ेगा सरकार को। इसे सिर्फ कार्रवाई करने से, फॉर्मेलिटी करने से काम नहीं चलेगा।